हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे बीएड के सेकंड सेमेस्टर के सब्जेक्ट लर्निंग एंड टीचिंग के फर्स्ट यूनिट के फर्स्ट टॉपिक के बारे में, जो है हमारा चेंजिंग नेचर ऑफ लर्नर। So, in modern era, the nature of learner has been changed. तो ड्यू टू द मॉडर्नाइजेशन इसमें बहुत सारे चेंजेस आ रहे हैं और कुछ टेक्निकल डेवलपमेंट की वजह से आ रहे हैं। बट जो लर्नर है वो डेवलप करता है रीजनिंग, थिंकिंग एंड साइंटिफिक एटीट्यूड्स। हम बात करते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इफ़ेक्टिव लर्नर। फर्स्टली इसमें आएगा जनरल इंटेलेक्चुअल एबिलिटी और दूसरा रहेगा स्पेसिफिक एकेडमिक एबिलिटी। थर्ड है क्रिएटिव एबिलिटी, फोर्थ है लीडरशिप एबिलिटी, फिफ्थ है इफेक्टिव सोशल इमोशनल कैरेक्टरिस्टिक्स, सिक्स्थ है साइकोमोटर कैरेक्टरिस्टिक्स।